ये उत्तराखंड की पहाड़ों से आती हुई नदी, बड़ी प्यारी नदी है ये। इसका नाम है लड़घाट। ये देखो कितना प्यारा पानी है, साफ पानी। और यहाँ पे छोटे छोटे बच्चे हुए, और ये देखिए उल्टी जंप मारते हुए यहाँ पे छोटे छोटे बच्चे, बहुत प्यारे बच्चे हैं ये। और यहाँ पे बीच में जो है ये, और इनके पीछे जो है रावत है, ये भाटिया जी हमारे जो शैम्पू लगा रहे हैं अभी। बहुत मज़ा आते हुए यहाँ पे छोटे बच्चे बहुत इंजॉय लेते हैं गर्मियों के टाइम पर खासकर। ये देखो इतनी प्यारी नदी है, ये यहाँ का व्यू है, ये प्यारा उत्तराखंड। और यहाँ पे बच्चे नहा रहे हैं। और ये यहाँ पे सारे बच्चे, और यहाँ पे जंप मारते हुए, और यहाँ पे जंप लेते हुए। और ये देखिए ये देख रहे हो उसको, यहाँ पे ये जंप मारने की तैयारी में है। और ये देखिए क्या सोलर जंप की, पर सोलर जंप की ऐसी की तैसी हो गई, थोड़ा मिस्टेक हो गई, थोड़ा बहुत कोई नहीं होता है ऐसे सीखने में। स्पीड बंद दिया और आप देख सकते हैं इतना प्यारा व्यू है भाई। दूरों से इतने दूरों से आ रही है नदी की, कोई बोल नहीं सकता कि कहाँ से है। आज तक हम भी नहीं जा सके वहाँ। और देखिए टाइप का है, बहुत ही प्यारा पानी है। जिसने बोलते जो हमारे दिल्ली में ये कहीं भी देखा होगा आपने, बिस्लेरी से अच्छा बहुत पानी है। तो आज बहुत सारी बोतलें बन रही हैं, कंपनी वाले ने एक से ब्रांड दे रखे हैं। जो वाटर है ये उससे कुछ नहीं है, बहुत ही बेटर पानी है, बहुत ही साफ पानी। इसे एकदम चलता पानी की शुद्ध, ना कोई प्योर करना है, ना आर ओ, ना कुछ, बहुत स्वच्छ पानी है। और ये यहाँ पे रावत और ये भैया हमारे, और ये देखिए हमारे छोटे भाई बाजू जो आपको भी होस्ट कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे तपस्या में मन लील होते हुए, ये है भोले के भक्त।